अज सिख कौंसल ऑफ सेंट्रल कैलीफोर्निया के मुख मैंबरां दी गुरुद्वारा साहब एक विशेष मीटिंग गुरु रविदास जी सदमा विखे संस्था के जनरल सकत्तर सरदार सुखदेव सिंह चीमा की प्रधानगी हेठ हुई, जिसकी शुरुआत मूल मंत्र के जाप नाल हुई ते उपरंत सिखां दी प्रमुख शख्सियत अते सिख कैलेंडर बनाउण वाले सरगवासी सरदार पार सिंह पुरेवाल नूं 2 मिनट का मौन रख के श्रद्धांजलि दिती गई। इस उपरंत सेंट्रल कैलीफोर्निया के गुरु घरां नाल संबंधित एजेंडिया ते विचार अते सुझावां दा सैशन चलिया ते इस दौरान आने वाले दिनों में गुरपुरब मनाउण अते समुचे अमेरिकन भाईचारे सिख इतिहास बारे जानकारी देने लई प्रस्ताव भी रखा। सिख कौंसल ऑफ कैलीफोर्निया वालों इस साल दसंबर महीने में विशेष प्रोग्राम करवाया जाएगा, जिस विच सिख कौम के महान बुलारियां नूं बुलाया जाना है। इस मीटिंग दौरान संस्था के मैंबर सरदार अमरीक सिंह विरक की सेहत सुधार की अरदास की गई, अंत मैंबरशिप अते संस्था के लेखे जोखे तो बाद यह मीटिंग सरबत के भले की अरदास दे नाल समाप्त हुई। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। अज सिख कौंसल की मीटिंग जो गुरद्वारा गुरु रविदास सलमा विखे हुई है, जिस दे विच सिख कौंसल के जो आम जरूरी कामों के एजेंडे की आइटम से उन्होंने पास करने के अलावा साढ़े सिख कौम के जो बहुत मशहूर सन सरदार पाल सिंह पुरेवाल, जिन्होंने सिख जग नूं नानकशाही नाम के कैलेंडर दिता है जो रहिंदी दुनिया तक रहना है, गुरु नानक साहब जी के नाम नाल है, उन्होंने स्वर्गवास होने उन्होंने भाई पीनी सारे मैंबर ने श्रद्धांजलि दी। तो इस दे नाल साढ़े जो पुराने सैकटरी सन उन्होंने सेहतयाबी वास्ते भी अरदास की, अपने कैशियर ट्रेरर साहब सरदार गुरजंट सिंह गिल नूं उन्हां दे बेटे दे व्याह दी खुशी दी मुबारकां भी पेश कीतियां गईयां। इस दे अलावा होर सारे मैंबरां ने बड़े उत्साह नाल सारी कमेटी दे इहदे विच हाजरी भरी। वाहिगुरु साहब वाहिगुरु जी। सिख कौंसल ऑफ सेंट्रल कैलीफोर्निया दे समूह मैंबरां दी इक मीटिंग सलमा विखे हुई, जिथे सिख गुरद्वारे नाल संबंधित मसलियां ते विचारां होईयां अते इन्हां दे विच किस तरह सुधार किया जाए जां गुरपुरब किस तरह मनाए जाण ते पाल सिंह परिवार नूं श्रद्धांजलि दित्ती गई ते होर काफ़ी कुछ विचारां होईयां। सरबत दे भले दी अरदास दे नाल समागम यादगारी होने पड़िया। फ्रिज नूं तां मैं कुलवंत उब्बी तालियां, अपने साथी नी तमाशी कदे कैमरा इकराज उब्बी दे नाल।